उन सभी स्टूडेंट का आरकेसी पर स्वागत है और कोशिश किया जा रहा है आरकेसी के द्वारा कि आपका टाइपिंग अच्छे से अच्छा जा सके, और उसके लिए जो भी प्रयास हो रहा है हम लोग कर रहे हैं और पूरा कोशिश है हमारा कि आपका एग्जाम अच्छा जा सके। जिसके लिए बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कमेंट किया कि सर लास्ट का कुछ वीडियो बना दीजिए, जो एडमिट कार्ड में नोटिफिकेशन आया उसको भी थोड़ा सा देख करके। तो देखिए ये क्लियर है कि आपका जो टाइपिंग होगा हिंदी और इंग्लिश दोनों का है, और हिंदी के लिए स्पेशली जो उन्होंने जो नोटिस में दिया है कि वो टाइम आपको दोनों टेस्ट के लिए 5 मिनट का अलॉट कर रहे हैं। ठीक है, 5 मिनट्स का आपको वो टाइमिंग अलॉटेड है, जो ये क्लियर मैं दिखा रहा हूँ। फॉन्ट आपका कुर्तीदेव 10 होगा। मिनिमम टाइप की कोई भी स्टूडेंट अगर पास होना है और एक्यूरेसी अगर बहुत अच्छा है तो वो मिनिमम टाइप वर्ड जो है वो 125 है, कि 125 वर्ड अगर आप टाइप करेंगे तभी आप पास कर सकते हैं। उससे कम अगर टाइप करते हैं तो मुश्किल है। प्लस क्या है कि आपको एक्यूरेसी बहुत बढ़िया रखना होगा। मैक्सिमम वर्ड अगर आप टाइप कर रहे हैं तो वो आपके लिए अच्छा है कि अगर गलती भी होता है तब भी आपका स्पीड अगर 25 एंड एबव है तो आपका पॉजिटिव है। तो टाइमिंग तो 5 मिनट का है और उसके हिसाब से आपको प्रैक्टिस भी करना है। तो जहां तक का जो सवाल है कि ये टाइपिंग थोड़ा हार्ड भी है और थोड़ा हल्का भी है। हार्ड किन लिए है? जो बढ़िया से जिनका तैयारी नहीं है उनके लिए हार्ड है। हल्का उनके लिए है जो अच्छे से तैयारी कर रहे हैं और रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनके लिए हल्का होगा। क्योंकि जो लोग कोशिश करते हैं उनका एग्जाम अच्छा होता ही है, और कोशिश करने वालों का कभी हार नहीं होता है। इसलिए कोशिश जो अगर मन से कर रहे हैं तो एकदम आपका रिजल्ट अच्छा होगा और आप टाइपिंग पास भी करेंगे। मैं कुछ गाइडलाइंस है वो आपको बताऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि स्टूडेंट जो मेहनत कर रहे हैं उनका कैसा परफॉर्म कर रहा है, वो मैं शो कराऊंगा। एक तो यहाँ पर इंडेक्स मोड में मैंने जब किया था तो ये अनम एक नाम है, रायबरेली के हैं, और ये इन्होंने कल के टेस्ट में मारा था और 189 वर्ड इन्होंने मारा था और 0 एरर। ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है। और 48 के स्पीड से इन्होंने अपना टाइपिंग कवर किया और 100% एक्यूरेसी, ये बहुत अच्छी बात है। और ये आपका जो कोशिश है वो यहाँ दिख रहा है। और आपका जो टाइपिंग जो एक्चुअल एग्जाम डेट दिया गया है वो 11 से 14 अक्टूबर 2022 का है। अब मैं जो आया है नोटिफिकेशन में जो सारे रूल्स है वो मैं आपको मेन समझाने जा रहा हूँ। मेरा मकसद मेन वही है, उसको समझाने के लिए कि कैसे आपको करना है एग्जाम हॉल में। ठीक है, तो ये इंस्ट्रक्शन है जिसको कि मैं अभी आपको समझा रहा हूँ। ऐसे तो आप लोग जान रहे हैं, कोशिश भी कर रहे हैं, अच्छा बात है। अभ्यर्थी ये सुनिश्चित कर लें कि कीबोर्ड का और माउस ठीक प्रकार से कार्य कर रहा है कि नहीं, ये आपको ध्यान देना है। किसी भी समस्या के लिए टेस्ट से पूर्व कक्ष निरीक्षक को अवगत करा दे तथा समस्या का समाधान करवा ले। तो अगर आपको लगता कि नहीं हमारा कीबोर्ड और माउस में कुछ फॉल्ट है तो आप उसको एग्जाम शुरू होने से पहले इसको ठीक करवा ले। ठीक है, ये बहुत जरूरी है और डेमो टेस्ट के दौरान आप इसको कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा होगा। ठीक है, उसके बाद दूसरा नंबर की अभी भली भांति देख रहे कि कीबोर्ड का कैप्स लॉक और नम लॉक की ऑन ऑफ तो नहीं है। ये एक बहुत बड़ी बात है जो कि स्टूडेंट टाइपिंग दौरान कभी कभी कहीं से भूल होती है, उनका कैप्स लॉक ऑन रह जाता है, नम लॉक ऑफ रह जाता है, तो उससे प्रॉब्लम होता है। इसलिए इसको ध्यान देना कि आपका कैप्स लॉक और नम लॉक, कैप्स लॉक ऑफ रहेगा, नम लॉक ऑन रहेगा। ठीक है, उसके बाद इनका तीसरा ऑप्शन है कि हिंदी टाइपिंग टेस्ट कुर्तीदेव 10 फॉन्ट पर आयोजित की जा रही है। ये एकदम क्लियर है, कहीं कोई डाउट नहीं है फॉन्ट के लिए। उसके बाद चौथा नंबर के अभ्यर्थी दूसरे के कंप्यूटर स्क्रीन को ना तो देखेंगे और ना ही आपस में बातचीत करेंगे। ये एकदम सही है। आपको एग्जामिनेशन हॉल में आसपास के जो लड़के बैठे हुए रहते हैं उनसे कोई भी बातचीत नहीं करनी है। आपको अपना बेस्ट देना है खुद के लिए, वो आपके लिए काम नहीं करने वाले हैं। आपको अपना बेस्ट देना है ताकि आपका एग्जाम अच्छा हो सके। ठीक है, 5वां नंबर के टाइपिंग परीक्षा से पूर्व अभ्यर्थी अपना कंप्यूटर स्क्रीन पर संबंधित बॉक्स में लिखेंगे रोल नंबर को। ठीक है, उसके बाद फिर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। उक्त के बाद अभ्यर्थी अपनी डिटेल्स एज पर रिकॉर्ड के अंतर्गत अपना विवरण देख सकते हैं। आपका सारा वहां पे जो फॉर्म भरे थे वो सारा डिटेल्स वहां पर आ जाएगा। ठीक है, अभ्यर्थियों के लिए दिए गए इंस्ट्रक्शन पर टिक करने के पश्चात प्रोसीड फर्दर फॉर टाइपिंग टेस्ट क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। वहां पर जो आपको सारा इंस्ट्रक्शन आएगा उसको पूरा से बढ़िया से पढ़ लेना है। पढ़ने में ये नहीं कि हम जानते हैं, वैसा कुछ नहीं है। आपको इंस्ट्रक्शन वहां पे पढ़ना है और उसको बढ़िया से समझिएगा, उसके बाद ही नेक्स्ट पर बढ़िएगा। ठीक है, स्टार्ट
पर क्लिक करने पर स्क्रीन पर एक प्रश्न पत्र दिखाई देगा, मतलब एक पैराग्राफ आपको स्क्रीन पर ही दिखाई देगा, जिसे देखकर परीक्षार्थियों द्वारा टाइपिंग प्रारंभ करनी है। स्क्रीन के ऊपर समय दिखाया जाएगा, मतलब कि आपको स्क्रीन पर समय दिखाते रहेंगे। हिंदी टाइपिंग में 25 शब्द प्रति मिनट की गति के मापन हेतु 5 मिनट की अवधि में न्यूनतम 125 शब्द का निर्धारित। ये देखिए, ये जो मैंने आपको बोला था ये तो यहाँ क्लियर है कि 25 शब्द प्रति मिनट की गति आपको चाहिए, 5 मिनट का आपको समय मिलेगा। न्यूनतम मतलब मिनिमम 125 शब्द आपको टाइप करना ही है, मैक्सिमम आप जितना कर लो ये आपके लिए अच्छा होगा। उक्त परीक्षा में 5% की छूट का प्रावधान है, यानी कि आप जो टाइप करेंगे उसमें 5% का आपको छूट मिलेगा ईरर के लिए। हिंदी टाइपिंग में न्यूनतम कुल 125 शब्द टंकित करने के पश्चात ही लागू किया जाएगा। मतलब है कि आप अगर 125 शब्द टाइप नहीं करते हैं तो आपको किसी तरह का छूट मिलना मुश्किल है, तो आपको मिनिमम उतना टाइप करना ही पड़ेगा। इसलिए अपना कोशिश करना है कि आपको 125 शब्द से ऊपर आप जाइए, नीचे रहेंगे तो आपको घाटा है, आपका काम नहीं होगा। ठीक है, समय पूरा होते ही टाइपिंग सॉफ्टवेयर स्वतः ही बंद हो जाएगा, मतलब वो ऑटो टाइमर लगा रहेगा, वो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यदि टाइपिंग करने में कोई त्रुटि होती है तो उसे बैकस्पेस की द्वारा मिटाया जा सकता है। इन्होंने ये क्लियर लिखा है कि बैकस्पेस की आपका इनेबल है। 7 नंबर पर तुम ध्यान दीजिए कि टाइपिंग करने में कोई त्रुटि होती है तो उसे बैकस्पेस की द्वारा मिटाया जा सकता है, एकदम स्पष्ट है। हिंदी टाइपिंग में गलत टाइप करने पर कंप्यूटर पर चिन्ह 0 नजर आएगा, मतलब वहां पर जब आप टाइप करेंगे ना तो आपको एक क्लियर की दिखेगा कि जब आप गलत कर रहे हैं तो 0 नजर आएगा। इस त्रुटि को बैकस्पेस की द्वारा ठीक किया जा सकता है। जब आपको 0 दिखा, आप बैकस्पेस बटन दबाएंगे और उसको जब सुधारेंगे तो वो आपका 0 हट जाएगा। तो इस त्रुटि को ये क्लियर कि बैकस्पेस होगा। स्पेस बार से आगे बढ़कर अगला अक्षर टाइप कर सकते हैं। अगर आपको 0 दिखाई भी दे रहा है और आप आगे बढ़ रहे हैं तो ये आपका अपना सोच है, आप उसे हटाकर सुधार भी सकते हैं। और अगर आप स्पेस बार देंगे तो आगे बढ़कर अगला अक्षर आप टाइप कर सकते हैं। यदि यह अभी ना किया जाए तो जब तक शब्द पूरा नहीं हो जाता है तब तक उक्त चिन्ह ही टाइप होगा। इसी प्रकार कोई शब्द या पंक्ति छोड़ने पर द्वारा उक्त चिन्ह ही टाइप किया जाएगा, इसलिए टाइप करने में सावधानी आवश्यक है। मतलब आपको ये ध्यान देना है कि अगर आपके स्क्रीन पे 0 अगर आने लगता है तो मतलब समझिए कि आपके हाथ से कोई गलत दब गया, तो उसको सुधारना है बैकस्पेस की से, और प्रयास कीजिएगा अपना बेस्ट देने का। ये मौका बहुत मुश्किल से मिला है और इसको व्यर्थ में जाने नहीं दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद सॉफ्टवेयर में निम्न कॉम्बिनेशन का प्रयोग भी वर्जित होगा, मतलब कि आप कंट्रोल प्लस F4 नहीं दबा सकते हैं, अल्ट प्लस F4 नहीं दबा सकते हैं, कंट्रोल प्लस एस्केप नहीं दबा सकते हैं, कंट्रोल अल्ट डिलीट नहीं दबा सकते हैं, फिर अल्ट प्लस टैब नहीं दबा सकते हैं, अल्ट प्लस स्पेस नहीं दबा सकते हैं, अल्ट प्लस एस्केप नहीं दबा सकते हैं, विंडो की नहीं दबा सकते हैं, फंक्शन की नहीं दबेगा, माउस का राइट क्लिक नहीं दबेगा, यानी कि आप किसी जगह पे राइट क्लिक करके उसको एडिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यदि अभ्यर्थी वर्जित की का प्रयोग करता है अथवा जानबूझ के कंप्यूटर में संचित डाटा, सोर्स कोड इत्यादि के साथ छेड़छाड़ करता है, उसे बदलता है या उसे कंप्यूटर से मिटा देता है, ऐसे अभ्यर्थी का अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा, आगामी परीक्षा से डिवार भी किया जाएगा। इसलिए आपको ये ध्यान देना है कि ऐसे की को आपको दबाना नहीं है, ये एकदम ध्यान देना है। ये 8 नंबर की में जितने भी की हैं आपको एकदम ध्यान से इसको देखना है और इसको टच भी नहीं करना है। डोंट टच दिस की, दिस इज इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यूपीपीएससी, ओके। कोई भी ऐसे बटन का प्रयोग नहीं करेंगे। उसके बाद एक नॉर्मल नंबर, ये तो क्लियर है कि भाई परीक्षा केंद्र पे मोबाइल फोन पेजर वगैरह बंद है, यूज नहीं करना है। यदि अभ्यर्थी परीक्षा के नियत समय के अंदर दिए गए पैराग्राफ को एक बार टाइप कर लेता है, पुनः प्रारंभ से दोबारा पैराग्राफ को टाइप कर सकता है, मतलब आप रिटाइप भी कर सकते हैं, ठीक है। जो वहां पे पैसे मिल रहा है आपको वहां पे स्क्रीन पर उसको दोबारा आप टाइप कर सकते हैं। मतलब वो कि वो 125 वर्ड मिनिमम दे देंगे और आपका वो खत्म हो गया तो आप दोबारा ऊपर से टाइप कर लेंगे, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है और एकदम आराम से करिएगा। उसका देखिए यहाँ पे कहता है जब तक निर्धारित समय समाप्त ना हो जाए अभ्यर्थी द्वारा पुनः टाइप किए गए पैराग्राफ को अभ्यर्थी की टाइपिंग गति तथा कुल टाइप शब्दों की गणना में सम्मिलित किया जाएगा। मतलब कि आप जो एक्स्ट्रा टाइप करेंगे, जो आप टाइप करेंगे, वो आपका टाइपिंग मैटर में इंक्लूड किया जाएगा। अभ्यर्थियों द्वारा कुल टाइप्ड शब्द की गणना तथा गति नियमन स्वयं, ये फॉर्मूला है जिसको हम लोग भी आरकेसी पे फॉलो करते हैं। सबसे पहले कि परीक्षा का समय 5 मिनट एकदम क्लियर है, छूट प्रतिशत 5%, मतलब कुल टाइप्ड शब्दों का 5%, कि आप जितना टाइप्ड वर्ड टाइप करेंगे उसका 5% अलाउ होगा। ये चेक उन्हीं का होगा जो केवल उन्हीं अभ्यर्थियों को जिनके द्वारा 125 या अधिक शब्द टाइप किए गए, ये उन्हीं पे लागू होगा। एकदम क्लियर है कि आपको मिनिमम 125 वर्ड टाइप करना ही होगा। 124 करेंगे फेल, 126 करेंगे इधर एक्यूरेसी का 5% आपको रिबेट मिलेगा, उसका आपको फायदा मिल जाएगा,
ठीक है, ये हम ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्लियर इंस्ट्रक्शन का जो फॉर्मूला है, अभ्यर्थियों द्वारा कुल टाइप्ड शब्दों की संख्या 200। अगर आप 200 वर्ड टाइप करते हैं तो अभ्यर्थियों द्वारा टाइप्ड शब्दों में कुल त्रुटि अगर 20 है, ये आपको टोटल ये हुआ। नियमानुसार छूट का प्रतिशत कि 5/100 इंटू 200, मतलब कि 5% जो आपको दे रहा है कि 200 का अगर 5% करते हैं तो 5 दूनी 10, आपका 10 ईयर वो माफ करेंगे। गणना हेतु टाइप्ड शब्दों में त्रुटियां 20 - 10 × 10। अभ्यर्थियों की टाइप गति की गणना कुल टाइप्ड शब्द माइनस गणना हेतु टाइप्ड शब्दों की त्रुटियां इंटू 5 डिवाइडेड परीक्षा का कुल समय, यानी कि 200 -10 × 5 डिवाइडेड 5 = 30 वर्ड। मतलब वो आपका नेट WPM जो निकालेंगे वो आपको वो क्लियर कर रहे हैं। आपको डेमो टाइपिंग के दौरान परीक्षार्थियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए हिंदी टाइपिंग परीक्षा प्रारंभ किए जाने के पूर्व टाइपिंग सॉफ्टवेयर की व्यवस्था डेमो के लिए की गई है। परीक्षार्थी टाइपिंग परीक्षा में किए जाने से पूर्व उक्त डेमो परीक्षा कर सकते हैं, मतलब आप डेमो भी दे सकते हैं। ठीक है, डेमो आपको देने का इसमें अधिकार है, आप डेमो कवर कर सकते हैं। उसके बाद है कि ये जो फॉर्मूला फॉलो कर रहे हैं, इसी फॉर्मूला को RKC भी फॉलो कर रहा है, और उसके आधार पर जो हम लोग का टेस्ट चल रहा है वो मैं आपको दिखाता हूं, जो टेस्ट का परफॉर्मेंस है। ये देखिए, मैंने ये कल का रिजल्ट दिखाया आपको, जो कि यहाँ पे चल रहा है। ये कल का रिजल्ट है और आप इसको देख सकते हैं कि पहला स्टूडेंट है, मैं कुछ ही लड़कों का लिया हूँ, सेलेक्टेड कुछ लड़कों का लिया हूँ, सारे लड़कों का नहीं। कल के डेट में जो भी लड़के टेस्ट दिए थे मैं उनका एक एक रिकॉर्ड को उठाया हूँ, सभी लोगों का। और ये पहला स्टूडेंट है हरीश चंद्र मिश्रा। ये मैं आपको बता दूं कि UPPSC RO का जो टाइपिंग में शुरुआत करवाया हूं, मैंने इसके बारे में जानता भी नहीं था, पर यही हरीश चंद्र मिश्रा हैं जो कि मुझसे डिमांड किए थे, मुझसे संपर्क किए थे कि सर हमारा एक एग्जाम है और मैं चाहता हूं कि ये टेस्ट आप करवा दें। तो मैंने उनकी बात को अमल में रखा और ये टेस्ट को मैंने शुरुआत करवाया। और उनका स्टार्टिंग में बहुत ही गड़बड़ था हमारे सर्वर पे, स्पीड, एक्यूरेसी, पर वो निरंतर प्रयास का आज नतीजा है कि वो 2 डे बेस्ट में हर दिन लगभग आते हैं, हर दिन उनका बेस्ट में आता है। तो बहुत अच्छा है और अच्छा परफॉर्मेंस भी किए हैं। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि कोशिश करने वालों का कभी भी हार नहीं होता है। तो पहला है हरिश्चंद्र मिश्रा सुल्तानपुर, इन्होंने 189 वर्ड मारा, 189 वर्ड मारा, ईरर 0 था। उसके बाद भी 9 वर्ड का रिबेट दिया UPPSC पर, उससे कोई फर्क नहीं। जब हमारे ईरर 0 है तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इनका 48 का स्पीड बना टाइम कंजम्पशन से, और 100% एक्यूरेसी है, बहुत अच्छा है। उसका भी अनम रायबरेली, इनका मैंने पहले भी जिक्र किया था, इन्होंने भी सेम वर्ड मारा, 9 ईरर रिबेट दिया पर ईरर 0 था, कोई फर्क नहीं पड़ा, इनका भी सेम स्पीड आया। फिर है रविंद्र कुमार पटेल फ्रॉम वाराणसी, इन्होंने 182 वर्ड मारा, 0 ईरर, 9 इनका भी रिबेट दिया पर कोई फर्क नहीं पड़ा, 45 का स्पीड इनका बना और 100% एक्यूरेसी। उसका अंकुर दीक्षित, ये हरदोई से हैं, इन्होंने 178 वर्ड का मारा और इनका स्पीड 43 समथिंग बना, 100% एक्यूरेसी, ये भी पास में है। वैशाली सिंह फ्रॉम लखनऊ, इन्होंने 178 वर्ड मारा, 0 ईरर। तो ये जो परफॉर्मेंस है ये दिख रहा है। फिर सैफ फ्रॉम लखनऊ 178 वर्ड, 0 ईरर का इन्होंने भी किया और 41.88 नेट WPM। ये सब क्या की 100% एक्यूरेसी है, बहुत बढ़िया है। इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं हम लोग। और अभी मैं दिखाता हूं, ये पंकज कुमार गुप्ता प्रयागराज, 178 वर्ड, 0 ईरर, 39.56। ओवरऑल जो 0.50 के बाद होता है हमारा कि 1 माना जाता है, उसके चलते ये ग्रॉस में 40 दिखा रहा है, पर नेट में मैं एकदम डेसिमल में दिखा रहा हूं। तो बहुत बढ़िया स्पीड है और ऐसे ही कीप इट आप बढ़िया करते जाइए। मनोज फ्रॉम मेरठ 186 वर्ड, 0 ईरर है और 38.91 का स्पीड, 100% एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया। छोटे लाल फ्रॉम आगरा 178, 2 ईरर इन्होंने किया, तो 9 ईरर इनको रेलवे UPPSC ने माफ किया। तो उसके बाद जो है ये कि 9 ईरर होते हैं, यहाँ पे 2 तो ये 0, तो 37 पॉइंट समथिंग, मतलब कि जो माफ हो रहा है उससे कम अगर हमारा ईरर है तो ऑटोमेटिक मेरा ईरर 0 हो गया। फिर ये आकाश सिंह फ्रॉम प्रयागराज 178, 2 ईरर, 35 स्पीड। अमित वर्मा सीतापुर 169, 2 ईरर, 33.67। रमन फ्रॉम अयोध्या 155 वर्ड, 3 ईरर, तब भी हमारे जो UPPSC उनको रिबेट दे रहे हैं वो 0 ईरर में कन्वर्ट हो गया, 32.69। उसके बाद ये है धर्मेंद्र कुमार गुप्ता, धर्मवीर गुप्ता लखनऊ 178, 4 ईरर, तब भी 35 का स्पीड बना, 98% एक्यूरेसी के साथ, बहुत बढ़िया है। रविंद्र कुमार तिवारी लखनऊ 183 वर्ड, 5 ईरर, ओवरऑल ईरर 0 हुआ, 35.89। तो ये सब पास में है। संदीप लखनऊ 182, 35 नेट WPM। हर्षित हरदोई, इन्होंने भी 183 वर्ड मारा, 7 ईरर था, तब भी ओवरऑल ईरर 0 हुआ, 35 का स्पीड बना। मोहित ये मुरादाबाद से हैं और
संजोग है कि देखिए इनका जो गांव है वो भी नवादा है, जहाँ की मैं भी जहाँ से हूँ वो नवादा है। बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छा मोहित, अच्छा लगा कि सेम प्लेस मैच कर रहा है। इन्होंने भी 159 वर्ड मारा है और इनका जो ईरर है देखिए 25, तो 25 ईरर के चलते यूपीपीएससी ने 8 दिया, 17 ईरर आया, तब भी इनका स्पीड 27 है। ये पास में आ गए, पर इतना बड़ा रिस्क नहीं लेना है और एक्यूरेसी सुधारिए, बहुत ज्यादा ईरर है। ठीक है, उसके बाद आइए सैल राज मिश्रा लखनऊ 156 35। देखिए यहां से जैसे ही ज्यादा ईरर होगा तो आपका एक्यूरेसी गिरेगा, नेट डब्ल्यूपीएम गिर जाएगा। जैसे ही वो गिरेगा तो 25 जो मिनिमम होने चाहिए वो हमारा बना नहीं और हम फेल करना शुरू हो गए। और मेहनत कीजिए। शिवम वर्मा 127 42 ईरर, मेहनत करना होगा, थोड़ा सा और मेहनत कीजिए और एक्यूरेसी सुधारिए। अयोध्या का राम नरेश का सेंटेंस जम के मारिए, तब जाकर सुधरेगा। सैलराज मिश्रा लखनऊ 151 पर ईरर ज्यादा होने के चलते नेट डब्ल्यूपीएम गड़बड़ हो रहा है। धनबीर गुप्ता 149, मतलब कि कभी आप पास में आ रहे हैं, कभी आप फेल में आ रहे हैं, तो ये चीज नहीं होना है। इतना बड़ी प्रैक्टिस कीजिए कि एक्यूरेसी बेस्ड हो, ईरर कम से कम करिए। संदीप लखनऊ 146 52 ईरर। अमित वर्मा सीतापुर 180 पर 68 है। भाई थोड़ा सा स्पीड स्लो कीजिए और एक्यूरेसी को अप कीजिए। इतना ज्यादा मार के भी क्या फायदा जब हम 180 वर्ड मार रहे हैं और ईरर हमारा 68 है, हम फेल कर जा रहे हैं। हम 150 वर्ड ही मारेंगे और ईरर अगर हमारा कम होगा तो हम पास कर सकते हैं। इसलिए ये सब आप लोग ध्यान दीजिए कि थोड़ा सा कम कीजिए और एक्यूरेसी को सुधारिए। एक्यूरेसी भी बहुत जरूरी है, ज्यादा मार्क नहीं हो पाएगा, एक्यूरेसी को कवर कीजिए। अमितेश कुमार चंचल इलाहाबाद 99। आप लोगों को तो मेहनत जोरदार करना होगा भाई। अयोध्या राम नरेश जम के प्रैक्टिस कीजिए, तब जाके काम बनेगा। आरपी चौहान एमए हापुर मोहित, मेहनत कीजिए, ऐसे नहीं काम चलेगा। कभी पास कभी फेल नहीं, हमको हमेशा पास चाहिए, तब जाकर आपका रिजल्ट बनेगा। तो ओवरऑल जो ये मैं दिखा रहा था, यही आज हमारा परफॉर्मेंस है। और अभी जो मैं करवा रहा हूँ यूपीपीएससी का, वो एज पर जो यूपीपीएससी का जो डिमांड है उस तरीके से ये आरकेसी फॉलो कर रहे हैं और अपना बेस्ट देने का प्रयास कीजिए। और किसी तरह का अगर एग्जाम तक आपको कोई सहायता चाहिए, आप निसंकोच संपर्क कीजिएगा। टेस्ट का संख्या बढ़ाना हो या कोई और भी तरह का हेल्प हो कि आपका टाइपिंग और अच्छा हो सके, तो आप क्वेरी कर सकते हैं, मैं आपको जवाब दूंगा। ठीक है, ओके, थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक फॉर योर नेक्स्ट अपकमिंग एक्चुअल एग्जाम। ओके, बाय।